हाय दोस्तों, मैं हूं प्रकाश सनवानी। आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों खांसी की दवाइयाँ। दोस्तों, चाहे सूखी खांसी हो चाहे गीली खांसी हो, दोनों प्रकार की खांसी हम लोग को होती है और वो हमें परेशान कर देती है। दोस्तों, कभी कभी तो फेफड़े में दर्द भी होने लगता है। दोस्तों, ऐसे में जब खांसी हो रहा हो तो हमें क्या करना चाहिए, कौन सी दवाइयाँ लेना चाहिए, तो आज हम बताते हैं दोस्तों मार्केट में खांसी के लिए कौन कौन सी दवाइयाँ उपलब्ध है। दोस्तों, तो मार्केट में ऐसे तो बहुत सारी खांसी की दवाइयाँ उपलब्ध है, जिनमें से बहुत सारे टेबलेट भी है और सिरप भी है। लेकिन आज हम बताएंगे आपको खांसी के सिरप के बारे में और 2 टेबलेट के बारे में, 2 से 3 टेबलेट के बारे में। तो सबसे पहले खांसी के सिरप के बारे में बात करते हैं। ये है दोस्तों अस्थाकाइन DX सिरप। अस्थाकाइन DX सिरप दोस्तों सूखी खांसी में काम आता है। मार्केट में इसका प्राइस अभी 102 रुपये है। मैनकाइंड फार्मा की कंपनी की ये दवाई है, बहुत ही अच्छी दवाई है दोस्तों, सूखी खांसी में काम आता है। यदि आपको गीली खांसी हो रही हो तो आपके लिए बेनाड्रिल सिरप बहुत ही अच्छी दवाई है। ये सिरप खांसी, सर्दी और गले में खराश तीनों में काम आता है दोस्तों। इसके मार्केट में प्राइस अभी 155 रुपये है। उसके बाद आता है दोस्तों कोरेक्स DX का नंबर। ये भी सूखी खांसी की बहुत अच्छी दवाई है। ये भी सूखी खांसी, सर्दी और गले में खराश में काम आता है दोस्तों। इसका भी मार्केट प्राइस अभी 155 रुपये है। उसके बाद है ग्लिंटस DX सिरप। ये भी सूखी खांसी के लिए बहुत ही अच्छा सिरप है दोस्तों, डॉक्टर लोग इसको प्रिस्क्राइब करते रहते हैं। इसका मार्केट प्राइस अभी 138 रुपये है। उसके बाद है दोस्तों अस्थाकाइन सिरप। अस्थाकाइन सिरप दोस्तों गीली खांसी के लिए है। इसका मार्केट प्राइस 102 रुपये है। इसे भी मैनकाइंड फार्मा ही बनाती है दोस्तों। उसके बाद है यदि किसी को खांसी है और सांस लेने में भी थोड़ी बहुत तकलीफ़ हो या श्वास वाली खांसी हो तो उसके लिए कफ लिप्टाइल सिरप है दोस्तों। ये सिरप बहुत ही अच्छी है, लीफोर्ड कंपनी की है दोस्तों ये। उसके बाद है दोस्तों कफ लिप्टाइल सिरप, कफ लिफ्ट सिरप। ये भी बहुत ही अच्छा सिरप है। जिन लोग को भी खांसी आ रही हो और सांस लेने में थोड़ा बहुत दिक्कत होता है तो ये सिरप पी सकते हैं दोस्तों। उसके बाद है टफ कफ एक्स सिरप। ये भी सूखी खांसी में काम आता है दोस्तों, सूखी और गीली दोनों में काम आता है दोस्तों। तो ये था टफ कफ एक्स सिरप। उसके बाद दोस्तों अब हम डिस्कस कर लेते हैं गोली के बारे में। तो गोली है दोस्तों हमारे पास ये है दोस्तों एल्काफ कोल्ड एंड फ्लू टेबलेट। एल्काफ कोल्ड एंड फ्लू टेबलेट भी खांसी में, सर्दी में काम आता है। एक्स केयर है, ये भी सर्दी, खांसी और बुखार तीनों में काम आता है। और ये कफ्टिव टेबलेट है, कफ्टिव टेबलेट भी सूखी खांसी में काम आता है दोस्तों। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।